दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube वीडियो में। अगर आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रही है तो आप कैसे अपनी प्रॉब्लम को सोल्व करेंगे, आज की इस वीडियो में जानेंगे। चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों यह अपनी प्रॉब्लम सोल्व करने के लिए आप सभी को सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन में जो सेटिंग्स का ऑप्शन है यह ओपन कर लेना है। दोस्तों यह ओपन करने के बाद सबसे पहले तो आप सभी यहाँ पर जो है सर्च पे क्लिक करेंगे और आप सभी यहाँ पर जो है सर्च करेंगे साउंड। दोस्तों यह सर्च करने के बाद आपको यहाँ पर देखने मिलेगा साउंड्स एंड वाइब्रेशन। सबसे पहले आप यहाँ पर इस पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप सभी को देख लेना है कि जो आपका मोबाइल है यहाँ पर इस तरह से दोस्तों साइलेंट मोड पर नहीं होना चाहिए। उसके बाद दोस्तों आप नीचे आएंगे तो देखिए आपको देखने मिलेगा यहाँ पर जो है मीडिया वॉल्यूम। आप सभी को यहाँ पर जो है दोस्तों इसको पूरा फुल कर देना इस तरह से। उसके बाद देखिए यहाँ पर आप सभी जो है नीचे आएंगे तो आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शंस यहाँ पर देखने मिलेंगे। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर आप सभी को देखने मिलेगा यूज़ वॉल्यूम बटन टू एडजस्ट। यहाँ पर क्लिक करके आपको जो है इसको मीडिया पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आप सभी जो है इस तरह से आएंगे। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने मिलेगा डू नॉट डिस्टर्ब का, आप सभी इस पर क्लिक करेंगे। दोस्तों अगर यह ऑन हो रहा होगा तो आपको इसको जो है बंद कर देना है। ठीक है दोस्तों, जैसे मान लीजिए इस तरह से ये ऑन हो रहा होगा तो आप सभी जो है इसको इस तरह से बंद कर देंगे। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर यह करने के बाद आप सभी यहाँ से आप बैक आएंगे। अब देखिए यहाँ से बैक आने के बाद आप सभी को यहाँ पर जो है क्लिक करना है साउंड्स वाले ऑप्शन पे इस तरह से। और यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शंस यहाँ पर देखने मिलेंगे। तो उससे यहाँ पर आपको जो है जो मैंने यहाँ पर इनेबल करे हुए हैं यहाँ पर आप सभी देखेंगे, आप सभी को इनको यहाँ से ऑन कर लेना है। उसके बाद यहाँ से साउंड्स एंड क्वालिटी पे आप क्लिक करेंगे, इस तरह से आप आ जाएंगे। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर आपके सामने जो है देखने मिलेगा ऑडियो सुपर रिजोल्यूशन। यहाँ पर देखिए अगर आपके पास यह ऑप्शन है तो आप यहाँ पर जो है इसको इस तरह से ऑन कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ से आप जो है बैक आएंगे। अब यहाँ से बैक आने के बाद आप सभी के सामने देखिए काफ़ी सारे ऑप्शंस आपको देखने मिलेंगे। आप यहाँ पर जो है इस पर क्लिक करेंगे, ऑडियो इफेक्ट में आप यहाँ पर क्लिक करके दोस्तों इसको स्मार्ट पे कर देंगे। ठीक है, अब यहाँ से बैक आएंगे इस तरह से। उसके बाद आप सभी इस तरह से बैक करेंगे। अब देखिए यहाँ पर जो है आप सभी जब इस तरह से आएंगे तो आपको जो है यहाँ से ऐसे कर लेना है। और भी देखिए दोस्तों काफ़ी सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पर जो है देखने के लिए मिल जाएंगे जब आप यहाँ पर अपने मोबाइल फ़ोन में साउंड्स जो है इस तरह दोस्तों सर्च करेंगे। अब यहाँ पर यह करने के बाद करना क्या है, आपको एक बार इस तरह से सर्च पे क्लिक करके दोस्तों आपको अपडेट सर्च कर लेना है। अगर कोई अपडेट आ रहा होगा दोस्तों आप यहाँ पर जो है इसको भी अपडेट कर लीजिएगा। इससे भी यहाँ पर जो प्रॉब्लम है वह फिक्स हो जाती है। उसके बाद यहाँ पर जो है आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर इस तरह से आप जो है बैक आएंगे दोस्तों। और बैक आने के बाद अपने मोबाइल फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट करेंगे। और रिस्टार्ट करने के बाद यहाँ पर जो है दोस्तों आप रिट्राई करेंगे तो इस बार जो आपकी प्रॉब्लम है वह सोल्व हो जाएगी। और यहाँ पर आप एक काम और कर सकते हैं, सेटिंग्स ओपन करके आप यहाँ पर जो है सर्च करेंगे इस तरह से। और देखिए यहाँ पर आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शंस यहाँ पर जो है आप देखेंगे तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे दोस्तों। अगर आपको यह ऑन हो रहा होगा तो आप इसको ही बंद कर देंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो है आप क्लिक करेंगे, अगर आपको यह ऑन हो रहा होगा तो आप इसको बंद कर दीजिएगा। अब दोस्तों यहाँ पर यह सब करने के बाद आप सही बैक आएंगे। और दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे तो जो आपकी प्रॉब्लम है वह फिक्स हो जाएगी। अगर दोस्तों आपकी प्रॉब्लम अभी फिक्स नहीं होती है तो जो है आप इनके कस्टमर सर्विस से बात कर सकते हैं। और दोस्तों अपने मोबाइल फ़ोन को आप जो है सर्विस सेंटर ले जा सकते हैं। शायद आपके मोबाइल में कोई हार्डवेयर इशू होगा, इस वजह से जो है आपको आवाज़ नहीं आ रही है। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।